दर्शकों, जाड़े का मौसम आ गया। इस मौसम में अक्सर ठंडी पछुआ हवाएं चला करती हैं, जिसके कारण बहुत से लोगों को खांसी हो जाया करती है। ट्रीटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से खांसी दो तरह की होती है। पहला ड्राई कफ और दूसरा प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ का तात्पर्य यह होता है कि ऐसे व्यक्ति को खांसी तो लगातार आया करती है, लेकिन किसी भी प्रकार का बलगम उसे नहीं निकलता है। जबकि प्रोडक्टिव कफ में खांसी के साथ साथ थोड़ा या ज्यादा विभिन्न प्रकार का बलगम उसे निकलता रहता है। ड्राई कफ में जब हम स्टेथोस्कोप से पेशेंट को देखते हैं तो उसमें कोई भी एक्स्ट्रा साउंड नहीं आता है। जब हम प्रोडक्टिव कफ में स्टेथोस्कोप से चेस्ट को चेक करते हैं तो उस समय हमें विभिन्न प्रकार की आवाजें सुनाई देती हैं। आज मैं इस वीडियो में नॉन प्रोडक्टिव कफ यानी ड्राई कफ के बारे में कुछ होम्योपैथी की बेहतरीन दवाओं मैं बताने जा रहा हूं, जिसका प्रयोग करने से अधिकांश लोगों की खांसी ठीक हो जाया करती है। सबसे पहली दवा इसमें एकोनाइट नेपिलस। यदि किसी व्यक्ति को एक्सपोजर टू कोल्ड के कारण अचानक और बहुत ही तेज खांसी शुरू हो जाए, ऐसे व्यक्तियों में बेचैनी और घबराहट होती है। इसमें सूखी खांसी शाम के समय बढ़ती है तथा रात को सोते समय बढ़ जाया करती है। यदि इस प्रकार के सिम्टम आपको मिले तो वहां पे आप एकोनाइट का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरी दवा ब्रायनिया एल्बा। ब्रायनिया एल्बा के सिम्टम को देखें तो उस व्यक्ति का मुंह सूखा रहता है। कहने का तात्पर्य कि ब्रायनिया एल्बा उन मरीजों को दी जाती है जिनका म्यूकस मेम्ब्रेन सूखा हुआ होता है तथा इसे सूखी खांसी आती रहती है और उस खांसी के दौरान उसे बहुत ही दर्द होता है। जैसे ही वो व्यक्ति खांसता है उसके सीने में भयंकर दर्द होता है तथा उसे लगता है कि हमारी खांसी पेट से शुरू हो रही है। ऐसे व्यक्ति का मुंह सूखा हुआ रहता है तथा जैसे ही वो लेटता है उसकी खांसी आराम हो जाती है और जैसे ही वो चलना फिरना शुरू करता है उसकी खांसी बढ़ जाती है। यानी शरीर में यदि किसी भी प्रकार की गति होती है तो उस व्यक्ति की खांसी बढ़ जाती है। यहाँ तक कि वो व्यक्ति यदि कुछ खाता है, कुछ पीता है तो भी उसकी खांसी बढ़ जाती है। यदि इस तरह की सूखी खांसी किसी भी व्यक्ति को है तो उसे ब्रायनिया 30 नाम की दवा का प्रयोग करना चाहिए तथा इस दवा को दिन भर में 3 बार लेना चाहिए, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को। यदि किसी व्यक्ति में सूखी खांसी है और वो खांसी खाने पीने पे या चलने पे आराम मिलता है तो ऐसे व्यक्तियों को हम ब्रायनिया की जगह पे स्पांजिया नाम की दवा देते हैं और इसमें हम स्पांजिया 30 दवा का प्रयोग करते हैं। इस दवा को हम 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम को देते हैं। चौथी दवा हायोसामस। सूखी खांसी की ये भी एक बहुत ही अच्छी दवा है। इसको लगता है मरीज को कि इसके लेरिंग्स में कोई न कोई ड्राई स्पॉट है जहां से उसे खांसी आना शुरू हो जाती है। ऐसा व्यक्ति बैठता है तो उसे आराम रहता है, चलता है तो उसे खांसी नहीं आती है, लेकिन जैसे ही वो बिस्तर पर लेटता है उसकी खांसी शुरू हो जाती है। ऐसे मरीजों में देखा गया है कि कभी कभी युगुला बढ़ने के कारण भी ये खांसी होती है। यदि इस प्रकार का पेशेंट आपको मिलता है कि वह जैसे ही लेटे उसकी खांसी बढ़ जाती है तो आप हायोसामस नामक दवा का प्रयोग कर सकते हैं। यदि हायोसामस की दवा यहाँ फेल होती है तो उसके स्थान पे आप क्रोटान-टिग 200 पोटेंसी की दवा का प्रयोग कर सकते हैं। इन दवाओं को दिन में 3 बार 2-2 बूंद देनी चाहिए। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी आ रही है और वो खांसी जैसे ही मरीज लेटता है उसे आराम मिल जाता है, उसकी सभी तकलीफें लेटने पे ठीक हो जाती हैं या उसमें आराम मिलता है, तो ऐसे व्यक्ति को हम मैंगनम एसेटिकम 30 नाम की दवा देते हैं। इस दवा की भी 2 बूंदे सुबह, 2 बूंदे दोपहर और 2 बूंदे शाम को देनी चाहिए। यदि लेरिंजाइटिस के कारण किसी को बहुत ही ज्यादा सूखी खांसी आ रही हो और वो खांसी
जल्दी ठीक न हो रही हो तो ऐसे मरीज में आपको ऑस्मियम मेटालिकम नाम की दवा का प्रयोग करना चाहिए। यदि किसी को सूखी खांसी इस प्रकार की हो कि जितना ही वो खांसता हो उतने ही उसे खांसने की इच्छा करती हो और वो खांसते खांसते लस्त हो जाता हो, ऐसे मरीज को हम इग्निशिया नामक दवा देते हैं, जिसमें हम इग्निशिया की 200 पोटेंसी का प्रयोग करते हैं और इसे हम 2 बूंद सुबह और 2 बूंद दवा शाम को देते हैं। यदि कोई व्यक्ति बूढ़ा है और उसकी खांसी किसी भी दवा से ठीक नहीं हो रही है, यानी कहने का मतलब उसमें नर्वस कफ है, जांच में भी कोई ऐसी बीमारी नहीं पाई जा रही है जिससे कि उसे खांसी हो रही है, गला का इंस्पेक्शन करने पे भी गले में भी किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन नहीं है, फिर भी यदि उसे खांसी बार बार आया करती है, ऐसे मरीज के ड्राई कफ में हम एम्ब्राग्रिसिया 30 नाम की दवा का प्रयोग करते हैं। इस दवा को लगभग 1 सप्ताह तक प्रयोग करने पे ही उस व्यक्ति की खांसी सदैव के लिए ठीक हो जाती है। प्रिय दर्शकों, वैसे तो होम्योपैथ में ड्राई कफ की बहुत सी दवाएं हैं, लेकिन मुख्य दवाओं को हमने आपको इस वीडियो में बताया है। ये दवाएं बहुत ही इफेक्टिव हैं और इससे अधिकांश लोग ठीक हो जाते हैं। प्रिय दर्शकों, यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।